ये हमारे जंगलों में सुबह का नाश्ता तैयार हो गया। ये हमारे उस्ताद अपने लिए अंडा तैयार कर रहे हैं। और ये जो मैगी दिख रहे हैं ना, ये मैगी मेरे लिए है यार, क्योंकि मैं तो प्योर वेजिटेरियन हूँ और ये अंडा तो इन लोगों के लिए है। तो ये मत बोलना क्योंकि मैं मैगी वाला हूँ। और ये देखो, ये जो टेंट दिख रहे हैं सामने, इसमें हम रहते हैं। और ये हमारे आनंद सर है, सर ये कुछ खा रहे हैं, तो इनके तरफ भी हम कैमरा दिखा देते हैं। और ये देखो, ये सुंदर सा नज़ारा है यार जंगलों का, क्या शानदार नज़ारा है। ये एक और है हमारा टेंट जहाँ पर रहते हैं। और इधर भी शायद उस्ताद लोग कुछ बना रहे हैं, लगता है शायद ये भेल बना रहे हैं। अब देखते हैं इधर क्या नज़ारा है। अब ये बस कुछ ही क्षणों बाद ये बन के तैयार है अपना मैगी, और ये अंडा भी बन के तैयार है।